तो गाइज आज की इस वीडियो में आप लोग को इस टाइप का हेलीकॉप्टर वीडियो एडिटिंग आप लोग को सिखाने वाला हूँ। केवल आसान साइड है। तो गाइज आप लोग भी इस टाइप का वीडियो को एडिटिंग करना है तो इस वीडियो को प्लीज़ कंप्लीट वॉच करना। और आप लोग भी इस टाइप के वीडियो को एडिटिंग करके सोशल मीडिया पर धमाला मचा सकते हो। तो गाइज एकदम आसान तरीका है। तो आप लोगों में इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ। तो आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को जो लाइक नहीं करते तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नहीं आए तो चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ऑल में प्रेस कर देना ताकि मैं इस तरह का वीडियो हमेशा आता रहता हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो को लेते हैं स्टार्ट।